Good morning, kids. How are you? Today I will teach you in your English book My Best Friend Phonics and Rhymes. Now open the page number 7. In this page I will teach you the sounds A B C D. Let us meet the consonant. लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था ना, we have 26 letters A to Z, जिनमें 5 vowels होते हैं and other 21 are consonants. Listen to the story. Beena and her family are on a picnic. B is a consonant. बीना उसकी फैमिली कहाँ है? पिकनिक पर है. मदर हैज़ अ बास्केट. बी देखिए, बी क्या है? कंसोनेंट है. बास्केट विद केक्स. सी इज़ अ कंसोनेंट एंड डी इज़ अ कंसोनेंट. मदर हैज़ अ बास्केट विद केक्स एंड डॉटर्स. मम्मी के साथ कौन कौन है? बास्केट है, केक्स है और उसकी डॉटर्स है. बीना, बी इज़ अ कंसोनेंट एंड हर कैट. सी देखिए, ये भी कंसोनेंट है. कोको, सी इज़ ऑल्सो कंसोनेंट. प्ले विद अ बॉल. बी इज़ अ कंसोनेंट. ओके. बीना एंड हर कैट कोको. बीना और उसकी कैट कोको प्ले विद अ बॉल. किससे खेल रही हैं? बॉल से खेल रही हैं. ओके. लुक एट द पिक्चर्स एंड से द वर्ड्स. दे बिगिन विद द साउंड्स बी सी डी. ठीक है, ये सारी पिक्चर्स है. इसके फर्स्ट लेटर हम लोग रीड करेंगे इसके साथ में. बी फॉर बस, बियर, बैट. सी फॉर कप, काउ, कैरेट. डी फॉर डग, डोर, डॉल्फिन. से द नेम्स ऑफ दीज द मैच देन मैच देम टू द साउंड्स दे बिगिन विद. कंसोनेंट है ये, इनको हम लोग मैच करेंगे. बी फॉर बैल, सी फॉर कप, डी फॉर डियर. Okay, do practice. Take care. Bye bye.